अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी माशाल्लाह, कौन और कहाँ से मेरे बुजुर्ग? मैं मोहम्मद लतीफ़ बोल रहा हूँ नॉटिंघम से। जी माशाल्लाह, मोहम्मद लतीफ़ साहिब नॉटिंघम से, फरमाइए। मुझे बहुत ज़्यादा, एक तो अंदर जो है ना सीने में बहुत जलन होती है। अच्छा। और दूसरा जो है ना वो खट्टे टिकार वैसे आते रहते हैं। और एक जो बड़ा पेशाब है ना, ये तकरीबन मुझे दिन में कितनी बार आता है। अच्छा, बार बार आता है? लोग कहते हैं कभी, लेकिन मैं कहता हूँ मैं तो तंग भर जाता हूँ इससे। अच्छा, ये बताइए कि ये जो आपकी उम्र कितनी है इस वक्त? मेरी 67। 67। अच्छा, वजन कितना है? 11 स्टोन। 11 स्टोन। दिन में कितनी दफ़ा खाना खाते हैं आप? दिन में दो मरतबा खाता हूँ, कभी कभी एक दफा खाता हूँ। भूख भी नहीं लगती। भूख भी नहीं लगती आपको? आपने अपने पेट के कोई एक्सरे वगैरह, अल्ट्रासाउंड वगैरह कुछ करवाया है? नहीं, वो तो कुछ नहीं कराया, लेकिन डॉक्टर से वैसे दवाई लेता है तो वो कहते हैं ठीक है, जो है ना ब्लड टेस्ट वगैरह। आप प्रोग्राम देखे, मैं जिक्र करता हूँ, ठीक है। बहुत शुक्रिया कॉल करने का। मोहम्मद लतीफ़ साहब हैं नॉटिंघम से। सीने में जलन रहती है, खट्टे डकार आते हैं, बड़ा पेशाब आता है। तो देखिए जी, ये बहुत ज़्यादा आता है। अब इसमें मैदे की ख़राबी है, पेट की ख़राबी है, तो अब उसके लिए क्या करें, आप इंजीर का इस्तेमाल करें। इंजीर को जो है आप रात को सोते वक्त जो है इसको गीला कर लें, सुबह उठकर उसका पानी भी पी लें और इसको इंजीर को भी खा लें। तो इससे क्या होगा, आपका मैदा भी मजबूत होगा और आपके पेट का निज़ाम भी दुरुस्त होगा। और इसके साथ साथ कोशिश करें कि आप सीने में जलन के लिए आप हर खाने से पहले और खाने के बाद आप कम से कम भी 2 घंटे पहले पानी पिएंगे और 2 घंटे के बाद। जिनको भी सीने में जलन रहती है उसकी अक्सर वजह ये होती है, हम पहले कोल्ड ड्रिंक रखते हैं, उसके बाद जो है खाना खाते हैं। तो इधर पानी पी रहे हैं और इधर नवाला खा रहे हैं, उधर पानी पी रहे हैं। तो एक तो ये काम इसको बिल्कुल छोड़ दें। दूसरा, बड़ा पेशाब जो बार बार आता है, इंशाल्लाह ये इंजीर के इस्तेमाल से इंशाल्लाह ये कंट्रोल हो जाएगा।